سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بھائیو اور بہنوں بھول چوک خطا اور نسیان یہ انسان کی فطرت میں داخل ہے انسان کی فطرت اور طبیعت کچھ ایسی لچکدار بنائی گئی ہے کہ اس سے لغزش خطائیں اور بھول چوک کا ہونا یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے لیکن اگر کہیں کوئی اس طرح کی کبھی غلطی ہو جائے بھول چوک ہو جائے تو اسے کرنا کیا چاہیے کیا وہ مایوس ہو کر بیٹھ جائے یا اس کے لیے کوئی ایسا دروازہ رکھا گیا ہے جس سے وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے یقیناً شریعت میں اس کے لیے ایک دروازہ ہے جسے ہم توبہ کا دروازہ کہتے ہیں توبہ کیا ہے توبہ ریئلائز کرنا محسوس کرنا کہ میں نے ایک ایسا کام کیا ہے جو مجھے نہیں کرنا چاہیے اور اس کو چھوڑنے کا عہد و پیمان کرنا یعنی ریپینٹنس تو آئیے ہم بتائیں آپ کو کہ اگر کبھی کوئی بشری تقاضوں کے حساب سے کوئی غلطی کر بیٹھے بھول چوک ہو جائے تو توبہ کیسے کرنی چاہیے اور کون سی توبہ اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول ہوتی ہے تو اس کے لیے تاکہ ہماری جو توبہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس زیادہ اہمیت رکھے اللہ تعالیٰ کو وہ بندے بہت زیادہ پسند ہیں جو غلطی اور بھول چوک ہو جائے تو اس کو محسوس کریں اور پھر اپنی غلطیوں کو چھوڑنے کا عہد و پیمان کریں ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین اللہ تعالیٰ ان بندوں کو بہت پسند فرماتے ہیں جو توبہ کریں اور جو پاکیزہ زندگی گزاریں سورہ مائدہ آیت 27 میں بتایا گیا انما یتقبل اللہ من المتقین اللہ تعالیٰ ان بندوں کی عبادت کو دعاؤں کو توبہ کو قبول فرماتے ہیں جو تقوی کی زندگی اختیار کریں اور تقوی کی بنیاد اسی توبہ اور استغفار پر ہے کہ آدمی محسوس کرے کہ مجھ سے غلطی ہوئی اور وہ کام جو مجھے نہیں کرنا چاہیے میں کر بیٹھا اگر یہ احساس پیدا ہو جائے تو پھر اس آدمی سے خیر کی توقع آپ کر سکتے ہیں قرآن کریم میں ایسے ہی بندوں کے بارے میں جن سے بھول چوک لغزش اور خطائیں ہو جائیں اور وہ ریئلائز کریں اور اس کو چھوڑ کر اپنے اصلاح کریں تو ان کے لیے ایک خوشخبری بھی سنائی گئی کہ وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا کہ کوئی غلطی کر بیٹھے بھول چوک ہو جائے اس سے نادانی میں یا جان کر کوئی گناہ کا کام وہ کر بیٹھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف اگر وہ رجوع کرے اور توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرنے کا وعدہ فرماتے ہیں بھلا اس سے بڑھ کر کون غفور ہو سکتا ہے اس سے بڑھ کر کون رحیم ہو سکتا ہے اس سے بڑھ کر کون عفو درگزر کا مظاہرہ کر سکتا ہے اور ہم میں کون ہے جس سے غلطی نہ ہوئی ہو جس سے کوئی لغزش اور خطا نہ ہوئی ہو جیسے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے ہر انسان سے غلطی اور بھول چوک اور لغزش ہوتی ہے لہٰذا یہ مسئلہ نہیں ہے کہ میں نے گناہ کیا یا نہیں کیا کیونکہ ہر آدمی گناہ گار ہے ہر آدمی اس سے خطا لغزش اور بھول چوک ہو جاتی ہے البتہ عقل مند آدمی وہ ہے جو غلطی کے بعد اس کو ریئلائز کرے اور توبہ کی فکر کرے اپنے اصلاح کی فکر کرے عقل مند وہ نہیں ہے جو اس بات پر ضد کرے کہ میں نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا مجھ سے کوئی بھول چوک نہیں ہوئی میں کوئی لغزش نہیں کیا بلکہ عقل مند آدمی وہ ہے جو گناہوں پر اصرار نہ کرے اس پر انسسٹ نہ کرے گناہ کو چھوڑ کر توبہ
کرے اور اللہ تعالیٰ اس وقت تک توبہ قبول فرماتے ہیں جب تک کہ وہ حالت سکرات میں نہ پہنچ جائے, یعنی مرض الموت میں اگر آدمی مبتلا ہو اور پھر موت کے فرشتوں کو دیکھ کر کہے کہ میں توبہ کر رہا ہوں, اس وقت کی توبہ قابل قبول نہیں ہوگی. جیسے کہ ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے جس میں بتایا گیا, ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر, اللہ تعالیٰ اس وقت تک توبہ قبول فرماتے ہیں بندے کی جب تک کہ اسے غرغرہ یعنی سکرات کا جو عالم ہے وہ مرض الموت جو ہے وہ مبتلا نہ ہو, تو اس وقت تک اگر وہ کوئی توبہ کرے تو اس کی توبہ کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. اور جو بندے متقی اور پرہیزگار ہیں, اولیاء کرام سلف صالحین, وہ بار بار توبہ کیا کرتے, بار بار استغفار کیا کرتے تھے, کیونکہ یہ چیز بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے پاس پسندیدہ ہے کہ بندہ اپنی عجز کمزوری کا اعتراف کرے اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اور کبریائی اور بڑائی کو تسلیم کرتے ہوئے اپنے گناہ کی درخواست اس کے سامنے پیش کرے. جیسے سورہ یونس کی آیت 62 کے اندر ایک جو بہت اہم بات بتائی گئی, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, کہ جو اولیاء کرام ہیں, جو ولی اللہ صفت لوگ ہیں, ان پر کوئی رنج, ان پر کوئی غم اور پریشانی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے وہ دوست ہیں, اور کون اللہ کا دوست ہو سکتا ہے؟ ولی اللہ ہونے کی جو بنیادی صفات ہیں ان کا اسی آیت کے اندر تذکرہ کیا گیا. دو باتیں خاص طور پر بتائی گئیں, الذین آمنوا وکانوا یتقون, اولیاء کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والے ہوں, اور جو دائرہ اسلام سے خارج ہو وہ ولی اللہ نہیں ہو سکتا. ولی اللہ ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ کی عظمت, اس کی کبریائی اور اس کی توحید کا اعتراف یہ بنیادی شرط ہے, یہ ریکوائرمنٹ ہے. اور اس کے بعد دوسری جو چیز ہے وہ تقوی والی زندگی گزارتے ہوں, متقیانہ زندگی بسر کرتے ہوں, تو ایمان اور تقوی یہ دو بنیادی شرطیں ہیں. اور اگر یہ دو بنیادی شرطیں ہوں تو اللہ تعالیٰ کے وہ جتنی زیادہ وہ ان شرائط کے اندر ان کی پختگی پیدا ہوگی وہ اللہ تعالیٰ کے اتنے ہی زیادہ قریب پہنچ جائیں گے. اور پھر ان کے بعد ان سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں کو معاف فرمانے والا ہے, وہ درگزر کرنے والا ہے. کیا کوئی ایسی قید ہے کہ کتنی غلطیوں کو وہ معاف کرے گا, یا کس اسٹینڈرڈ کے توبہ کو وہ قبول کرے گا, یا کس لیول کی جو گناہ ہیں ان کو وہ درگزر فرمائے گا؟ اس کے لیے سورہ زمر آیت 53, اس کے اندر ایک بہت بڑی بشارت دی گئی تمام انسانوں کے لیے. کہا گیا, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم, کیا آپ اعلان فرما دیجئے کہ جنہوں نے کوئی گناہ کیا, جن سے کوئی غلطی ہوئی, جنہوں نے اپنے آپ پر کوئی زیادتی کی, اور ہم سب گناہگار ہیں, ہم سب خطاکار ہیں, ان کے لیے یہ بشارت دی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے تمام گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. بڑا گناہ, چھوٹا گناہ, صغیرہ اور کبیرہ, بھول کر کیے جانے والے گناہ, جان کر کیے جانے والے گناہ, اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے, یہ اعلان عام ہے کہ وہ ان تمام گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں. اور سب سے جو بڑا گناہ ہے, جو اکبر الکبائر ہے, جو میجر سن کے اندر بھی سب سے پہلا نمبر ہے, وہ ہے شرک. اگر ایک مشرک آدمی بھی ریئلائز کرے اور توبہ کر کے اپنے شرک کو چھوڑ دے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف کرنے والے ہیں. اگر ایک مشرک کے لیے اللہ تعالیٰ کی توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, اب وہ درگزر اور کرم فرمائی اس کے لیے بھی ہے, تو پھر دوسرے لوگ بدرجہ اولا اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. توبہ کے اندر اگر شعور پیدا ہو جائے اور وہ محسوس کرے جس چیز سے مجھے منع کیا گیا, میں نے وہ کام کیا یا مجھ سے وہ حرکت ہوئی اور میں آئندہ وہ غلطی یا وہ حرکت نہیں کروں گا, اگر یہ چیز ہے تو پھر اس کے اندر گویا کہ یہ ایک جو توبہ کی شرط ہے وہ پیدا ہو گئی. اور جب توبہ کی یہ شرط پیدا ہو گئی تو اللہ تعالیٰ جو اس کی غلطیاں ہیں, اس کے جو گناہ ہیں, اس کو معاف فرما دیں گے. لیکن اس کے علاوہ اور بھی کچھ شرائط ہیں, اس کے علاوہ اور بھی کچھ اس کے توبہ کے تقاضے ہیں, تو ان تقاضوں کو ہم اپنے ذہن میں رکھیں. لیکن یہ جو تقاضے ہیں توبہ کے, ہم تھوڑے سے وقفے کے بعد آپ کو تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ تعالی بتانے کی کوشش کریں گے کہ توبہ کے اندر جو بنیادی شرائط ہیں وہ کیا ہیں,
तो यहां तक जो बात हमने बताई उसका खुलासा यह है कि हर इंसान से गलती होती है, भूल चूक होती है, और तौबा उसका बेहतरीन दरवाजा है कि आदमी तौबा के जरिए से अपनी भूल चूक और गलती को दूर भी कर सकता है। अल्लाह ताला गफूर रहीम है, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला पसंद भी फरमाते हैं। लेकिन तौबा के अंदर जो शरायत बुनियादी तौर पर होने चाहिए, हम एक वक्फे के बाद आपको वो शरायत के बारे में बताएंगे। देखते रहिए प्रोग्राम, और एक छोटा सा वक्फा हम लेते हैं और उसके बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वक्फे से पहले हमने तौबा के बारे में जो बुनियादी बात बताई कि हर आदमी खता और लग्जिश और गलतियों से भरपूर है, लेकिन बेहतरीन आदमी वो है जो अपनी गलतियों को महसूस करे और उनको छोड़ने का अहद करे। आइए अब हम बताएं कि तौबा कैसे की जाती है और कौन सी तौबा अल्लाह ताला को पसंद है। जैसे सूरह तहरीम की आयत 8 में जो बताया गया तौबतुन नसूह, और तौबतुन नसूह के लिए पहली और बुनियादी शर्त है इखलास का पाया जाना, कि आदमी अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे ये समझते हुए कि अल्लाह के अलावा कोई माफ करने वाला नहीं है, और ये समझते हुए कि अल्लाह ताला गफूर है, अल्लाह ताला रहीम है, वही दरगुजर करने वाला है। उसकी सिफात में तवाब एक बहुत बड़ी सिफत है, वो जात जो बहुत ज्यादा माफ करने वाली है, वो जात जो बहुत ज्यादा दरगुजर करने वाली है। तो आदमी को चाहिए कि अल्लाह ताला की इस सिफत से भरपूर फायदा उठाए। इखलास ये पहली और बुनियादी शर्त हुई उसके लिए। और दूसरी चीज संजीदगी। संजीदगी क्या है? सिंसियरिटी, कि आदमी रूटीन की तौबा ना करे बल्कि महसूस करे कि मैंने क्या गलत काम किया है। और महसूस करने का यह फायदा होना चाहिए कि आइंदा वो गलती न करने का अहद पैमान करे कि मुझसे एक ऐसा काम सरजद हो गया जो नहीं होना चाहिए था, और उसको छोड़ दे, वो एट वंस गिव अप कर दे। यही तौबा की कबूलियत की भी एक बहुत बड़ी पहचान है। और तौबा के अंदर जो संजीदगी मतलूब है वो यही संजीदगी है। आप कह रहे हैं कि या अल्लाह तू गफूर रहीम है, लेकिन वो गुनाह पर गुनाह किए जा रहे हैं तो ये तौबा नहीं होगी। तौबा के साथ जोक होगा, तौबा के साथ ये मजाक होगा। और इसी तरह से तौबा की एक तीसरी जो शर्त है, रिक्वायरमेंट, वो है आइंदा न करने का अहद पैमान। आप प्रॉमिस करें, आप वादा करें, और ये वादा किसी बंदे के साथ नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ है कि या अल्लाह जो काम मुझसे नहीं होना चाहिए था, या जो हरकत या बात मुझसे नहीं होनी चाहिए मगर वो काम मैं कर बैठा, इसके लिए आप अल्लाह ताला से ये वादा करते हैं कि आइंदा मैं ये काम नहीं करूंगा। ये प्रॉमिस कर रहे हैं आप। अगर आप ये प्रॉमिस करेंगे, ये अहद करेंगे अल्लाह ताला के साथ, तो ये तौबा की एक और शर्त हुई जिसको हमने मुकम्मल किया। इसके बाद एक और मसला है कि अगर कोई काम ऐसा है जिसका ताल्लुक बंदों के मुआमलात के साथ है, तौबा उस वक्त तक कबूल नहीं होती जब तक के बंदों के साथ हम उस मसले को क्लियर ना कर लें। मसलन कोई किसी की जमीन दबाया हुआ है, कोई किसी का हक लिया हुआ है, कोई किसी के पैसे लिया हुआ है, और वो वापस देने के लिए तैयार नहीं है, वैसे तौबा किए जा रहे हैं आप, तो ये जो तौबा है अल्लाह ताला के पास इसकी उस वक्त तक कबूलियत नहीं होगी जब तक के उस बंदे से हम मसले को क्लियर ना करवा लें। और वो बंदे से मसले को क्लियर कैसे करवाया जाएगा? हकदार का हक वापस कर दें, जिसकी जमीन गलत तरीके से आपने छीनी है वो उसको लौटा दें, जिसका जो माल देना है वो उसको वापस कर दें, वरना अल्लाह ताला के पास ये तौबा फिर कबूल नहीं होगी। बल्कि जैसे कहा गया कयामत के दिन ऐसा आदमी मुफलिस कहलाएगा, पेनीलेस हो जाएगा वो। क्यों मुफलिस होगा? आएगा तो बड़ी नेकियों के साथ, ढेरों ढेर नेकियां होंगी उसकी, लेकिन उसके साथ साथ हुकूकुल इबाद के मसले में बड़ी गलतियां हुई होंगी। लिहाजा जब वो वहां पर जाएगा, वहां तो सबके लिए इंसाफ होगा। अब एक आदमी आएगा कि या अल्लाह इसने मेरा ये हक दबाया, अब वहां पर पैसे तो होंगे नहीं, दिरहम होंगे ना दीनार होंगे कि उसकी पेमेंट करे, तो उसकी पेमेंट का क्या बंदोबस्त किया जाएगा? उसकी पेमेंट का तरीका यह होगा कि जिसके पैसे आप लेकर आए थे उतनी नेकियां उसकी लेकर उसको दे दी जाएंगी। फिर दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, ऐसे ही शिकायतें करते जाएंगे।
उनकी नेकियां लेकर इनके अकाउंट में मुंतकिल करती जाएंगी, हत्ता कि वो सारी नेकियां खत्म हो जाएंगी लेकिन शिकायत करने वाले अभी बाकी रहेंगे। तो फिर उसके बाद ये होगा कि अगर उसके और मजीद नेकियां नहीं हैं तो उसके गुनाह लेकर जिसके साथ इसने जिसका हक दबाया हुआ था वो गुनाह लेकर इसके अकाउंट में मुंतकिल कर दिए जाएंगे। तो आए तो थे नेकियों के साथ, जा रहे हैं अब गुनाह लेकर। तो हुकूक लिबाद का मसला इतना सीरियस और संजीदा है, इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी जनाजा लाया जाता आपका तो कभी पूछ लिया करते थे कि इसके ऊपर कोई कर्ज तो नहीं है। अगर बताया जाता कि हाँ इस पर कुछ कर्ज बाकी था तो आप पूछ लेते कि इसकी पेमेंट का उसने क्या इंतजाम किया। अगर पेमेंट का कोई मुनासिब इंतजाम किया हुआ है फिर तो आप उसका जनाजा पढ़ा देते, लेकिन अगर पेमेंट का इंतजाम नहीं किया गया तो ऐसे भी हुआ है कि आपने कह दिया कि मैं इसका जनाजा नहीं पढ़ूंगा। अब आप देखिए कि यह कितनी महरूमी की बात है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हों और जनाजा ना पढ़ाएं। लेकिन इसके अंदर जो बुनियादी पॉइंट है वो ये कि बंदों के हुकूक अगर आदमी उसकी अदायगी के बगैर चला जाए तो उसके लिए कितना ये मसला सीरियस है। यह है तौबा की कबूलियत के लिए बुनियादी जो शरायत हैं, यानी इखलास, इखलास के बाद संजीदगी, संजीदगी के बाद आइंदा न करने का अहद व पैमान, और फिर बंदों से मुतालिक अगर कोई हुकूक हैं तो उनकी अदायगी का इंतज़ाम। अब आइए यहाँ पर रुक कर हम, और जब हम तौबा करते भी हैं तो क्या हम वो वही संजीदा तौबा कर रहे हैं जिसको तौबतुन नसूह कहा जाता है, या हमारी कोई और अंदाज की तौबा है। अगर हम अपना जायजा लेते हैं तो यहाँ बाज़ औकात बड़ा अफसोस होता है कि एक तरफ हम तौबा भी कर रहे हैं, एक तरफ हम कह रहे हैं कि या अल्लाह तू गफूर है, तू रहीम है, तू सत्तार है, ये सारी सिफात हैं अल्लाह ताला की, मगर दूसरी तरफ हम गुनाह पर गुनाह किए जा रहे हैं। जिस वक्त बंदा तौबा कर रहा है, क्या कितने ऐसे लोग नहीं हैं जो लॉटरी खेल रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं, गैम्बलिंग के अंदर मुब्तला हैं। आप देख लीजिए कितने मुसलमान मशरिक और मगरिब में हैं, एक तरफ तो तौबा भी कर रहे हैं और दूसरी तरफ जुआरी भी बने हुए हैं, दूसरी तरफ गैम्बलिंग के अंदर मुब्तला हैं। कोई लॉटरी से जुआ खेल रहा है, कोई और तरीके से खेल रहा है, तो आप बताइए कि वो तौबा के अंदर क्या ये यही तौबा है, क्या यही तौबा संजीदा तौबा कहलाती है। या इसी तरीके से सूद का मसला आप ले लीजिए, इंटरेस्ट का मसला, कि कितने ऐसे लोग हैं जो एक तरफ तौबा भी कर रहे हैं और दूसरी तरफ सूद जैसी बीमारी के अंदर भी मुब्तला हैं। वो सूद जिसको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ ऐलान जंग के बराबर करार दिया गया है, वो सूद जिसको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया, वो सूद जिसकी शरीयत इस्लामिया के अंदर गुंजाइश नहीं रखी गई, मगर धड़ल्ले के साथ लोग जो है सूद पर कारोबार भी कर रहे हैं, घर पर घर भी लिए जा रहे हैं, और मुख्तलिफ जगहों पर यूरोप वगैरह के अंदर लोग मुख्तलिफ एक्सक्यूजेस और बहाने बनाकर सूद के अंदर मुब्तला हैं, और घर पर घर बनाए जा रहे हैं, कारोबार को एक्सटेंड कर रहे हैं, एक तरफ इबादत भी हो रही है, जिक्र फिक्र की बात भी हो रही है, नमाज भी हो रही है, और दूसरी तरफ कहते हैं कि हम ये दुनियादारी के तकाजे हैं लिहाजा ये काम भी हम कर रहे हैं। तो आप बताइए ये कौन सी तौबा हुई। इसी तरह से बाज लोग तौबा कर रहे हैं मगर उसके साथ साथ शराब के कारोबार में लगे हुए हैं, वो शराब जिसको हराम करार दिया गया, वो शराब इंटॉक्सिकेशन, चाहे वो किसी भी किस्म का नशा और चीज हो, उसकी खरीद व फरोख्त, उसका इस्तेमाल एक मुसलमान के लिए हराम कर दिया गया है, मगर इसके बावजूद कितने लोग हैं जो इस किस्म के कारोबार में मुब्तला हैं। अब आप बताइए क्या ये तौबा के अंदर यही संजीदगी है कि एक तरफ आदमी तौबा भी करे, कभी रमजान की मुकद्दस रातों में, कभी रमजान के मुकद्दस दिन में, कभी आम दिनों में, जुमा के इज्तिमात में आदमी तौबा पर तौबा किए जा रहा है, और उसके बाद क्या है, उसकी दुकान पर देखिए ऑफ लाइसेंस, फुल लाइसेंस ये बोर्ड लगाकर, यानी आप गुनाह भी कर रहे हैं, दिन धाड़े गुनाह कर रहे हैं, बोर्ड लगाकर गुनाह कर रहे हैं कि या अल्लाह तूने तो शराब को हराम किया मगर बोर्ड लगाकर मैं इसको हलाल कर रहा हूं, मैं इसका कारोबार कर रहा हूं, मैं पीऊंगा भी, पिलाऊंगा भी, सर्व भी करूंगा, उसको आम तकसीम भी करूंगा,
तो जैसे कि एक आम डिजीज है कि लोग जो है इसके अंदर किस तरह से मुलव्वस हैं, फिर अगर हम तौबा करें तो आप बताइए कि ये तौबा अल्लाह ताला के पास कैसे कबूल की जा सकती है। इसी तरह से एक मसला है सिले रहमी का कि अपने रिश्तेदारों के हुकूक, उसके अंदर आदमी कितनी कितनी गलतियां करता है, कितने दिन गुजर गए भाई भाई की विजिट नहीं करता, कम से कम टेलीफोन पर तक खैर खैरियत मालूम करने के लिए हम तैयार नहीं हैं, रिश्तेदार रिश्तेदारों से कटे हुए हैं, करीब तरीन लोगों के पास हमारा आना जाना नहीं है, फिर उसके बाद तौबा भी किए जा रहे हैं कि या अल्लाह तू गफूर है, तू रहीम है। सिले रहमी की जो इस्लाम ने इतनी ताकीद की, उसके अंदर कितनी कमजोरियां हैं, लेकिन इसके बावजूद कहते हैं अल्लाह ताला गफूर रहीम है। इसी तरह से हम में कितने नौजवान हैं, खास तौर पर यूरोप के अंदर आप देखिए कि ये डिजीज कैसे फैलती जा रही है। ये ऐसी तेजी से फैलने वाली बीमारी है जिसके जरासीम मशरिकी ममालिक तक पहुंच चुके हैं और वहां पर लोग किस तेजी के साथ इसकी लपेट में आ गए हैं कि ड्रग्स के कारोबार, गलत किस्म के धंधे और गलत तरह से दौलत कमाने की हिर्स लालच, ये इंसान को कहां से कहां तक ले जाती है। कैसी कैसी तरीकों से हम गलत गलत तरीकों से हम अपनी इनकम को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, चाहे वो हराम हो चाहे वो नाजायज हो। वालिदैन को ये तक परवाह नहीं होती कि बेटा ये रकम कहां से ला रहा है, क्या इसके जानने के लिए किसी डिग्री की जरूरत है, किसी क्वालिफिकेशन की जरूरत है? क्या आपको इतना समझ में नहीं आता कि आपका वो बच्चा जो कोई सही तौर पर ना उसके काम है ना कारोबार है ना उसका कोई जॉब है, मगर इसके बावजूद अगर वो स्पोर्ट गाड़ी ड्राइव कर रहा है, अगर वो लग्जरी लाइफ गुजार रहा है, तो आप बताइए कि वो दौलत कहां से आ रही है उसके पास? क्या इसको मालूम करने के लिए कोई बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी की डिग्री की जरूरत है? ये तो एक कॉमन सेंस की बात है। आदमी अगर अकल इस्तेमाल करे तो भी वो चीज समझ में आती है। और एक तरफ ये हराम कारोबार भी जारी है, दूसरी तरफ तौबा भी किए जा रहे हैं कि या अल्लाह तू गफूर है, या अल्लाह तू रहीम है, या अल्लाह तू माफ करने वाला है। तो ये मेरे भाइयों और बहनों, तौबा के साथ जोक और मजाक होगा। तौबा के अंदर जैसे हमने जो बात बताई है, तौबा के अंदर इखलास की जरूरत है, तौबा के अंदर संजीदगी की जरूरत है। संजीदा आदमी की पहचान ये है कि वो गुनाह जिसके बुनियाद पर वो तौबा करना चाहता है, उस गुनाह को वो छोड़ देता है। जब वो उस गुनाह को छोड़ रहा है तो फिर वो गुनाह की तरफ पलट कर नहीं देखेगा। हाँ, ये हो सकता है कि इंसान खताकार तो है, तौबा करते हुए वो संजीदा था और तौबा करने के बाद फिर से कभी उसके अंदर वो गलती की तरफ वो दोबारा लौट कर गया तो अल्लाह ताला उसको माफ करने वाला है, क्योंकि जब तौबा कर रहा था वो सीरियस था, उसके बाद फिर शैतान के वरगलाहट में वो आया और उसने वो गलती की, फिर वो तौबा कर सकता है, दोबारा भी, तीसरी बार भी, बार बार भी वो तौबा कर सकता है। तौबा करने के फायदों में से जैसे मैंने कहा, जैसे कहा गया, मन लज़िम अल इस्तिग़फ़ार जअलल्लाहु लहु मिन कुल्ली हम्मिन फ़रजा व मिन कुल्ली ज़ीक़िन मख़रजा व रज़क़हु मिन हैथु ला यहतसिब। अगर तौबा को, इस्तिग़फ़ार को हम मामूल बना लें, उसका बेनिफिट क्या होगा? अल्लाह ताला हर गम से, रंज से उसको छुटकारा अता फरमाएंगे, हर परेशानी से उसको अल्लाह ताला महफूज फरमा देंगे और ऐसे रास्तों से उसको रोजी अता फरमाएंगे जिसका वो तसव्वुर तक भी नहीं कर सकता। लिहाजा हमें अल्लाह ताला की इस आफर से फायदा उठाना चाहिए, तौबा और इस्तिग़फ़ार को मामूल बनाना चाहिए, लेकिन समझकर और शऊर के साथ। अल्लाह ताला हमें समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله